द ट्रेजर में आपका स्वागत है। और हम आपको बताएंगे कि ब्राह्मी से आप उच्च रक्तचाप मतलब हाई ब्लड प्रेशर और खांसी और बुखार कैसे दूर कर सकते हैं। सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि ब्राह्मी से आप उच्च रक्तचाप कैसे दूर कर सकते हैं। ब्राह्मी में मौजूद औषधीय गुण रक्तचाप को संतुलित रखते हैं। यदि कोई व्यक्ति उच्च रक्तचाप की वजह से परेशान है तो उसे ब्राह्मी की ताजी पत्तियों का रस शहद में मिलाकर पीना चाहिए। ऐसा करने से रक्तचाप नियंत्रण में रहता है। अब हम आते हैं खांसी और बुखार पे। तो ब्राह्मी, शंखपुष्पी, बादाम, छोटा या सफेद इलायची, इन सबको चूर्ण एक समान मात्रा में लेकर पानी में घोलकर छान लीजिए। इस पानी में मिश्री मिलाकर रोज सुबह शाम आधा आधा गिलास पीजिए। इससे खांसी, जुकाम, बुखार आदि से आपको बहुत राहत मिलेगी। तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। अगर आपको बालों की समस्या है तो मैं आपको अगले वीडियो बताऊंगा कि इसके लिए आपको क्या और कैसे मिला के ब्राह्मी खाना चाहिए। तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।